अरे डॉक्टर साहब अब की वीडियो देखिए कैसो भी कह ठिकवाई दियो। हंसिया तो इनके सिर्फ सुइया से ठिकाई। अरे पापा अरे वहां गए यार, ये तो उड़ा मार दो डॉक्टर साहब, मार दो पोजीशन पे। अरे पापा अरे यार उन्हीं तरफ एक बैठा है जिस जगह तरफ एक कोचे रहा सारे क्या करा था पापा? अब तो सारे तो का हम खासे ना जब तो का ऊपर ले जाकर ऑपरेशन करी था। सही है। अरे कहां गए पापा? अरे पापा डॉक्टर साहब कहां गए यार? अरे यार अरे कहां गए? डॉक्टर साहब यार लेके चलो ऊपर चलो खासियन छोड़े ना हतो नहीं छोड़ भाई, से कैसे छोड़ दिया भाई? अरे यार अरे वहां कहां है? अरे छुतिया ते काहे मुंह पैसे हटवा पा लिए पापा ओ पापा वाह है यार यार आई गए हो यार, तू तो भागा था कहां गए? सबसे पहले आप लोग ये वीडियो देखिए। तो यार भागते हैं क्या बताइए, यहीं आओ। चलो पापा ओ पापा। अरे वो है डॉक्टर। अरे तहार काम ही ना है, चलो लेटो तो बताई। नहीं ना चाचा। अरे तू ऊपर चलो ऊपर। पापा कहां गए? अरे वहां कहां है यार, तू एकदम से पगलुआ है, हॉस्पिटल में तो शांति से रहो। अरे कैसन मरीज है यार? अरे तहार काम ना है यार, तू यहाँ से निकला तो किराए पर्ची काटा था। रुक जा चलो डॉक्टर साहब एक प्राइवेट वार्ड में लेके नहीं चलो लाइक जरूर डॉक्टर कीजिएगा, साहब आपकी रुक जाइए। पेज को फॉलो अरे कीजिएगा। तो इनके पप्पा। ए डॉक्टर साहब पता नहीं मुंह कर रहा था, मुंह में से निकाल दी का। अरे नहीं ना निकाले यार, अबे खास दिया। अरे शायद पेशाब करे खत्ती कहा था। अरे डॉक्टर साहब फिर मां कहां खाई गए? अरे यार हमें खोलो जल्दी यार। अरे यार रुक जा डॉक्टर साहब को पुलिस पे अंदर पकड़ ली पापा का। अरे एक तो रखिए मैं बोलता। अरे तू तो बनाई गयो का? अरे कैसे खोली यार? अरे पापा ये कहां फंसाई जो, खोलो हमें। इलाज करा था। अरे पापा खोलाओ पहले यार। हां खोलो यार पापा पीले में फंसाई गयो यार। अरे बस का खास है यार। अरे खासो पापा यार, निकला जाए हम वहां से। खांसी से रुका रहो खासो। कहां है? अरे यार खसिया ने काम करा था, लागत है बैटरी लो हो लाइक गया। जरूर कीजिएगा, पेज को फॉलो जरूर कीजिएगा हमारे।